Everybody is obsessed about breasts, how they look, whether it's your own or somebody else's. But yaar, ye obsession of aesthetics ko thoda kam karo and let's go to the more important part. How should you take care of your breasts? What should you do and what you shouldn't? And today we'll talk about 5 things you should never do to your breasts. Never be conscious about your breasts. Big or small, perky or sagging, जैसे भी हैं, they are your breasts. Own them and be proud of them. देखो, breasts come in various shapes, sizes. Left or right अलग होना बहुत normal होता है. That's called the asymmetrical type. और या फिर teardrop shaped, या फिr pear shaped and sagging, stretch marks, ये सब normal है. The second very important point is never wear a ill-fitted or wrong size bra. हमें सबको पता है how annoying that can get. So you should know that your bra needs to fit you well, ना loose, ना tight. Also, it is very normal कि आप कुछ time bra नहीं पहने. One time when I really advocate don't wear a bra is when you're sleeping. Those 6, 7, 8 hours, whatever it is, your breasts are deserving of that freedom and let them breathe free and relax. उसके अलावा when you're doing sports activity, कुछ high intensity activity कर रहे हो तो आपको एक proper sports bra या well fitted bra पहननी चाहिए. And in a regular way, you should just go with your undercup and your nipple measurement and accordingly take your bra size that fits you well. So all that myth about कि underwire bra पहननी चाहिए कि नहीं, आपकी underwire से आपको cancer नहीं होने वाला है या फिर कोई skin erosion या disease नहीं होने वाली है. So that's a completely personal choice. तो अब हमें इतनी बार बोला गया है that bra पहनो नहीं तो breast sag हो जाएंगे. So that doesn't really happen. Breast will sag and that's a normal process of aging. जैसे skin in your face or your neck sags and creases, just like that. Aging से your breast will sag. Or maybe if you put on too much weight or if it's pregnancy or breastfeeding. Things not to ignore. So, जो चेंजेस आपके ब्रेस्ट में हों और उसको बिल्कुल भी वी डोंट हैव टू इग्नोर. सो सपोजिंग डिम्पलिंग ऑफ योर ब्रेस्ट स्किन होने लग जाए, जैसे ऑरेंज के पील का अपियरेंस नहीं होता, जस्ट लाइक दैट, इफ दैट स्टार्ट्स हैपनिंग दैट इज समथिंग यू शुड बी वेरी केयरफुल अबाउट. सडन डिस्चार्ज फ्रॉम योर निपल्स, मिल्की वाइट या फिर येलोइश डिस्चार्ज आने लग जाए, उसको हमें इग्नोर नहीं करना है. एंड स्पेशली इन मेल्स, अगर आपके चेस्ट में सडन इंक्रीज ऑफ फैट हो जाए, एक फीमेल पैटर्न ऑफ ब्रेस्ट दिखने लग जाए, इसको हम गायनेकोमास्टिया बोलते हैं और ये एक मेडिकल कंडीशन होती है, इसे भी हमें इग्नोर नहीं करना है. एंड इन ऑल दीज कंडीशंस गो एंड सी योर डॉक्टर, बिकॉज एज वी नो ब्रेस्ट कैंसर जो है वो एनी वे फ्रॉम अ वेरी अर्ली एज टू अ वेरी लेट एज हो सकता है. और इसलिए कभी भी ये चेंजेस हो, अर्ली एडोलसेंट, रिप्रोडक्टिव एज में हो या फिर लेट हो, हमें इग्नोर नहीं करना है इसे. मंथली सेल्फ ब्रेस्ट एग्जामिनेशन. सो फ्यू ईजी थिंग्स जो हमें याद रखनी है, मंथ के आप सेम डे पे करो, ठीक है, जिससे एक आपको रेफरेंस रहे, बिकॉज अपने जो ब्रेस्ट होते हैं वो ड्यूरिंग योर मेंस्ट्रुअल साइकिल थोड़ा सा ऑल्टर करते हैं, कभी फुल रहेंगे, कभी दे फील अ लिटिल लेस फुलर. सो इफ यू डू इट ऑन द सेम डे इन अ मंथ, इट्स गोइंग टू बी ईजियर फॉर यू टू कंपेयर, राइट? इट कैन बी मे बी योर फर्स्ट डे ऑफ योर पीरियड, एंड इफ यू आर नॉट मेंस्ट्रुएटिंग देन मे बी द फर्स्ट ऑफ एवरी मंथ, और जस्ट सिलेक्ट वन डे. एंड देन व्हाइल यू आर बेथिंग, व्हाइल यू आर इन द शावर, यूज सम सोप so that your fingers glide over easily. And always remember the A's, B's and C's. So A is your axilla or the armpit area. Always palpate that, क्योंकि वहाँ पे भी lymph nodes enlarge हो सकते हैं. B is the entire contour of your breast, which in circular motions you use the pulp of your finger and you examine. And C is your clavicle or the area above your clavicle, because here also there can be lymph nodes which can be enlarged. So, ये पूरे चीज़ को आपको हर बार करना है. कभी भी कुछ लंपी फीलिंग या फिर कुछ लिम्फ नोड या आपको जो चीज़ पहले आपने कभी महसूस नहीं की है, यू फील दैट, सो ऑलवेज गो एंड शो इट टू योर डॉक्टर. एंड नेवर एवर बी कॉन्शियस अबाउट द हेयर ऑन योर ब्रेस्ट. ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि सिर्फ मेल्स के ही चेस्ट पे हेयर होते हैं, फीमेल के चेस्ट पे निपल एरियोला कॉम्प्लेक्स के अराउंड भी हेयर होते हैं. किसी के कम होंगे, किसी के थोड़े ज़्यादा होंगे, डिपेंडिंग ऑन जेनेटिक्स एंड उस टाइम का हार्मोनल चेंजेस इन योर बॉडी, बट हेयर होंगे ही और वो एकदम नॉर्मल है.
also never ever be ashamed or conscious of it. So all in all, आपके breasts दिखते कैसे हैं, appearance में कैसे हैं, उससे ज़्यादा वो healthy हैं कि नहीं, उस पर concentrate करो and of course be proud of your breasts.